हेलो गाइस, ये है हमारे बिहार का आन बान शान राजगीर ग्लास ब्रिज। जो यहाँ अभी घूमने के लिए राजगीर में नहीं आ पाए हैं वो हमारे वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं। यही है ग्लास ब्रिज राजगीर, या तो बिहार का आन बान शान। आप लोग देख सकते हैं इधर का व्यू और शीशा